हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैकबरी जूनियर कफ सिरप के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके जितने भी पेडियाट्रिक प्रिपरेशंस हैं जो बच्चों को दी जाती हैं, उनमें कुछ ना कुछ लेबलिंग ऐसी की जाती है कि समझ में आ जाता है कि ये बच्चों के लिए दी जाने वाली प्रिपरेशंस हैं। तो मैकबरी जूनियर, ये आपका जो बच्चे होते हैं उनको कफ की प्रॉब्लम जब होती है तो उनको उस टाइम पर आपका ये मेडिसिन दी जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि मैकबरी जूनियर आपकी क्यों इतनी ज़्यादा पॉपुलर है, इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट हैं, हर एक इंग्रेडिएंट का क्या रोल है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला इंग्रेडिएंट इसमें आता है लीवोसाल्ब्यूटामोल सल्फेट। लीवोसाल्ब्यूटामोल सल्फेट आपका बिलोंग करता है ब्रोंकोडायलेटर कैटेगरी को, यानी कि हमारे ब्रोंकस को डायलेट करता है और हमारी जो एयरवेज होती हैं हमारी, उनको रिलैक्स करता है और उससे आपका जो कफ है उसको निकलने में मदद मिलती है। आप देख सकते हैं इसके अंदर जो सेकंड इंग्रेडिएंट है वो है हमारा एम्ब्रोक्सोल। एम्ब्रोक्सोल यहाँ पर म्यूकोलाइटिक एजेंट की तरह काम करता है। म्यूकोलाइटिक एजेंट्स वो होते हैं जो हमारे एयरवेज में प्रेजेंट जो हमारा म्यूकस होता है उसको थिन करते हैं और उसको लेस स्टिकी करते हैं। और आप जब आपका म्यूकस थोड़ा सा पतला हो जाता है और लेस स्टिकी हो जाता है तो ईजिली आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक से वो बाहर कफ अप हो जाता है। तीसरा इंग्रेडिएंट देखेंगे, इसके अंदर है ग्वाइफेनेसिन। ग्वाइफेनेसिन आपका एक्सपेक्टोरेंट है। एक्सपेक्टोरेंट आपके वो एजेंट्स होते हैं जो फ्लैम यानी कि जो म्यूकस हमारा जमा रहता है हमारे एयरवेज में, उसको बाहर करने में मदद करते हैं, उसको आपके कफ के थ्रू वो एक्सपेल आउट करते हैं। तो ये पूरी की पूरी प्रिपरेशन अगर आप देखेंगे तो मैकबरी सिरप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन योर चाइल्ड इज़ सफरिंग फ्रॉम कफ। अगर आपके बच्चे के एयरवेज में, उसके ब्रोंकाइज में अगर आपका कहीं पे म्यूकस का डिपोजिशन हो गया है जिस वजह से उसको खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है, उसको सांस लेने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो ये प्रिपरेशन बहुत बढ़िया है। ज़्यादातर की जो कफ प्रिपरेशंस होती हैं उनको बच्चों में अगर हम देते हैं तो उनको नींद आती है, बट दिस फॉर्मूला इज़ वेरी बेनिफिशियल इन टर्म्स ऑफ इट्स अ नॉन ड्राउजी। इससे नींद वगैरह कुछ नहीं आती है। और बच्चे को अगर बहुत ज़्यादा म्यूकस उसके छाती में जमा है तो उसको उसकी छाती से बाहर निकालने में आपका इसके अंदर प्रेजेंट जो ग्वेनिफेनेसिन है वो मदद करता है। और ये तीनों ही एक्चुअली में आपका एक्सपेक्टोरेंट, ब्रोंकोडायलेटर और म्यूकोलाइटिक, ये तीनों ही आपका इफेक्टिवली आपका कफ को बाहर निकालने में मदद करते हैं। लीवोसाल्ब्यूटामोल जहाँ आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक को रिलैक्स करता है, यानी कि उनको डायलेट करता है, फैलाता है, और ब्रोंको जो आपके म्यूकोलाइटिक और ग्वेनिफेनेसिन है वो आपके मेडिकामेंट दोनों क्या करते हैं, जो कफ आपके एयरवेज में डिपॉजिट है उस कफ को पतला करके, लेस स्टिकी करके उसको एक्सपेल करने में मदद करते हैं। तो जो भी आपके चिल्ड्रंस आपके कफ से, ड्राई कफ से आपका सफ़र कर रहे होते हैं तो उनके फ्लेम को वो बाहर निकालता है और बच्चों को आराम आ जाता है। अगर हम बात करें बच्चों की डोज़ की तो 5 ml आप इसको दे सकते हैं बच्चे को दिन में 2 बार, और बहुत ही आपका इफ़ेक्टिव दवाई है। बच्चों को जो असर आएगा वो आधे घंटे के अंदर इसका ड्रग का इफेक्ट आने को देखने को मिल जाएगा। बच्चा जो है वो ईजिली कफ अप करना शुरू करेगा और जो भी उसके एयरवेज में ब्लॉकेज थी उसमें उसको आराम आ जाएगा। बात करें अगर इसकी अफोर्डेबिलिटी की तो काफ़ी अफोर्डेबल मेडिसिन है। आप देख सकते हैं इसका एमआरपी भी काफ़ी अफोर्डेबल है। अब देखिए, जब भी हम सिरप यूज़ करते हैं तो एक डायरेक्शन टू यूज़ ज़रूरी होता है हमारे लिए पढ़ना। अगर आप इसके लेबल में देखेंगे तो इसके लेबल में लिखा हुआ है शेक वेल बिफोर यूज़। सो ऑलवेज रिमेंबर वेन एवर यू आर गिविंग और बाइंग एनी सिरप सस्पेंशन फ्रॉम मेडिकल स्टोर, सो मेक श्योर उसके पीछे डायरेक्शन लिखा रहता है और उस डायरेक्शन में लिखा होगा कि इसे इस्तेमाल करने से पहले आप अच्छे से बॉटल को क्या कर लें, शेक कर लें, ताकि मेडिकामेंट जो है वो यूनिफॉर्मली आपका डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और जब आप उसको यूज़ करें, ढक्कन में डालकर अपने बच्चे को दें, तो वो मेक श्योर करता है कि मेडिकामेंट आपका प्रॉपरली पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूट होकर आपके पास आया है। तो आप अगर कफ से परेशान हैं, आपको कफ कैसा वाला कफ है, एक होता है ड्राई कफ, एक होता है कफ विद म्यूकस, सो आपको इसको यूज़ करना है कफ विद म्यूकस वाली प्रॉब्लम में। अगर आपके बच्चे को कफ भी निकल रहा है, साथ साथ में उसमें फ्लैम भी आ रहा है, फ्लैम मतलब आपका थिक म्यूकस अगर प्रोड्यूस हो रहा है बच्चे को, तो आप उसको इसमें दे सकते हैं। बच्चा अगर पढ़ने वाला है तो वो ये फॉर्मूला बहुत बढ़िया है, क्योंकि इस सिरप को खाने के बाद उसको नींद नहीं आएगी। आप देख सकते हैं लेवल में बाहर से मेंशन कर रखा है, इट्स अ नॉन ड्राउजी फॉर्मूला। एंड वन मोर प्लस पॉइंट इज़ इसका जो फ्लेवर है वो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है और बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो बच्चों की जो एक्सेप्टेबिलिटी है इस मेडिकामेंट को लेकर वो भी बहुत बढ़िया है। बात करते हैं आप इस स्टोरेज कि, तो इसको आपको स्टोर रखना है अपने रूम टेम्परेचर पर, आप इसको अपने घर में स्टोर कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारे पास एक मेजरिंग कप दिया जाता है 2.5 ml, 5 ml और 10 ml का। तो आप बच्चे की एज के अकॉर्डिंग उसकी डोज कैलकुलेट कर सकते हैं और उसको आप ये मेडिकामेंट दे सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगा होगा। अगर आपको मेरा चैनल इन्फॉर्मेटिव लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको